हाईएस्ट नंबर ऑफ सीट्स। क्लियर। इंदिरा गांधी कैबिनेट के कई सारे मिनिस्टर इंक्लूडिंग के कामराज जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, एस के पाटिल, ये लोग क्या हो गए, डिफीट हो गए, दे गॉट डिफीटेड। इनके डिफीट होने के बाद भी ऑल्दो कांग्रेस वाज एबल टू मेंटेन द फॉर्म द गवर्नमेंट। स्टेट लेवल की बात करें तो कांग्रेस की बहुत ज्यादा 7 स्टेट्स के अंदर कांग्रेस लॉस्ट मेजोरिटी इन द 7 स्टेट्स, बट उन्होंने वहां पे गवर्नमेंट बना लिया, कोalition गवर्नमेंट। 9 स्टेट्स के अंदर कांग्रेस पावर से हार गई, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, मद्रास, सिंह। इन जगह पे कांग्रेस की पार्टी बनी ही नहीं, गवर्नमेंट बनी नहीं, बट इन जगह पे क्या कांग्रेस वाज एबल टू मेंटेन। इफ यू सी दिस मैप ऑफ इंडिया, तो कांग्रेस को ये जितना भी येलो पोर्शन है, इन येलो पोर्शन जस्ट लाइक जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, देन हेयर सिक्किम, दिस इज अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, असम, then here comes Jharkhand, then here comes Chhattisgarh, Telangana, Karnataka, Goa, Maharashtra, Gujarat and Rajasthan. These were the states, yellow states, where the Congress got majority, where Congress was able to form the government. Congress was able to form the government in these yellow parts, and these brown parts were Congress did not get assembly in 1967 election. देखो पहले जो था, पहले का मैप देखोगे फर्स्ट चैप्टर में, पूरा का पूरा जो मैप था वो कांग्रेस जीती थी, बट अब देखो अब क्या हुआ, कांग्रेस ऑलमोस्ट मैक्सिमम स्टेट्स में हार गई। तो एक बहुत ही पॉपुलर सेइंग एमर्ज हुआ, क्या देखो ये लिखा, इफ वन कुड टेक अ ट्रेन फ्रॉम दिल्ली टू